अब मैं भाई फरकाबाद जिले से आया था, आज ही आया। तो भाई दिल्ली नंबर है, भाई देख सकते हैं तीनों लोग भाई जा रहे थे, तो भाई का प्लग ऐसा टूट हुआ है। आप लोग प्लग देख सकते हैं, आधा अंदर फंसा हुआ है और आधा भाई इसमें देख सकते हैं। तो मैंने भाई जुगाड़ से प्लग को निकालेंगे, तो मैंने सांकर वाला भाला है, तो इससे मैंने इसके जरिए से मैंने प्लग को पूरा ढीला कर दिया। देख सकते आप लोग घूम रहा है, जो देख सकते भाई पूरा खुल के बाहर हो चुका है। ये प्लग निकला हुआ है, इसमें टोटल निकला है भाई। तो मैं नए प्लग लगाने जा रहा हूँ भाई। आप लोग वीडियो एक्सपांड तक देख सकते हैं। और जो भाई दुकान का एड्रेस है, आप रात या दिन 24 घंटा में भाई बाग में काम करता हूँ। तो भाई देख सकते हैं भाई पूरी जाट होती है, समझा वो डिस्कवर 105 थी की दुकान से भाई बाइक आई थी, तो बनने के लिए मैं कल को रेडी करूँगा। आज टाइम नहीं मेरे पास, आज मंगलवार।